अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। जैसे कि हम आपको वीडियोस में अपने स्पार्क के प्रोडक्ट्स दिखाते रहते हैं, तो बस एक ऑर्डर हमारे पास माशाल्लाह आने शुरू हो गए हैं यूट्यूब की हेल्प से और हमारी मार्केटिंग टीम की हेल्प से, उनकी मेहनत से। तो ये भी एक ऑर्डर हमारे पास है, ये जाने लगा है, बस इसकी पैकिंग स्टार्ट हो गई है। इंशाल्लाह जिस भाई को भी हमारे साथ काम करना है, होलसेलर, रिटेलर्स, तो वो रब्ता कर सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं और जो है इसमें हमारे डिस्क्रिप्शंस में हमारे नंबर वगैरह चैनल पे दिए हुए हैं। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।